हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। इस बदलते हुए मौसम में सर्दी, जुकाम, बुखार, गले में खराश, इन सब बीमारियों की शिकायत लगी रहती है। ऐसे में बहुत ज़रूरी है कि हमें अपने इम्यूनिटी सिस्टम को बहुत स्ट्रॉन्ग करना होगा। एक मजबूत इम्यूनिटी आपको कई बीमारियों और इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करती है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हल्दी वाली चाय। ये आपकी इम्यूनिटी को बढ़ाने में काफ़ी मददगार है और अगर आप इन बीमारियों से जूझ रहे हैं तो इससे छुटकारा दिलाएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। गैस ऑन करके मैंने एक बर्तन रख दिया है। इसमें मैं 1.5 कप पानी ऐड करूँगी और पानी को हम एक उबाल आने देंगे। पानी में उबाल आ चुका है। अभी हम यहाँ पे डालेंगे 1 स्पून हल्दी पाउडर और 1 स्पून ग्रेटेड जिंजर। इसे मैंने कद्दूकस कर लिया है और आधी छोटी चम्मच से भी कम मैं यहाँ पे डाल रही हूँ काली मिर्च का पाउडर। इसे हम बढ़िया से मिला देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसे हम 2 से 3 मिनट तक पकाएंगे। 2-3 मिनट हो चुका है। चलिए चेक करते हैं। हल्दी की चाय में एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट के गुण होते हैं, जिसकी वजह से ये आपको बहुत सारी बीमारियों से बचाता है। हमारी हल्दी वाली चाय बनके तैयार है। चलिए अभी इसे हम फिल्टर कर लेते हैं एक कप में। लीजिए, तैयार है हमारा हल्दी वाला गर्मा गर्म चाय। इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए आप यहाँ पे एक छोटा चम्मच शहद डाल सकते हैं। यहाँ पे मैं डाल रही हूँ थोड़े से नींबू का रस। इससे इसका टेस्ट और बढ़िया हो जाता है। अगर ये मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।